अस्सलाम वालेकुम। मैं आज आपको बताऊंगा स्पाइनल पोस्चर्स, उनके बारे में, कितने टाइप होते हैं और उनको कैसे इनका इलाज कर सकते हैं और बेहतर कर सकते हैं। ये आप देखेंगे इस पिक्चर में, ऐसे 5 टाइप्स ऑफ स्पाइनल पोस्चर होते हैं। न्यूट्रल बैलेंस विच इज़ द परफेक्ट पोस्चर, नॉर्मल एस कर्व है, सेकंड है लॉर्डोसिस एंड काइफोसिस। इसमें आपकी स्पाइन में झुकाव आना स्टार्ट हो जाता है, लोअर बैक की स्पाइन इनवर्स चली जाती है और सर्विकल आउटवर्ड की तरफ शिफ्ट होती है, तो झुकाव जिसमें नॉर्मली आता है। और ऑब्वियसली द सबसे क्रिटिकल जो हम फेस करते हैं अपने पास चैलेंज में, खासतौर पे यंग लोगों में, वो है स्कोलियोसिस। स्कोलियोसिस में स्पाइन इनवर्ड्स और आउटवर्ड्स साइडवेज टिल्ट हो जाती है।